हेलो गाइस, आप सभी का इस वीडियो में स्वागत है। इस वीडियो में हम बात करेंगे 817 जो पोस्ट कोड है उस पर जो स्टे लगा हुआ है उसके बारे में कि वो स्टे किस बारे में लगा हुआ है, कब तक चलेगा, वो उसका कब हियरिंग है वगैरह वगैरह। तो उसी के बारे में इस वीडियो में डिस्कस करेंगे। और एक और चीज़ वीडियो में बताऊंगा मैं, बहुत सारे कमेंट आ रहे थे पुरानी वाली वीडियोस पे कि उन्होंने इतने स्ट्रोक्स करे हैं, उनकी इतने एरर्स हैं, तो वो स्पीड के बारे में पूछ रहे थे। तो इसी वीडियो में मैं क्लियर करूंगा और समझाने का प्रयास करूंगा अपना कि वो कैसे खुद से वो कैलकुलेट कर सकते हैं अपनी स्पीड। चलिए जल्दी से वीडियो को स्टार्ट करते हैं। सबसे पहले चलते हैं उस नोटिफिकेशन की तरफ जो हमें मिली थी 26 को, और उसमें कुछ इस तरह से लिखा गया था कि जो 817 पोस्ट कोड का जो टाइपिंग टेस्ट चला हुआ है वो बाया हाई कोर्ट, ऑनरेबल हाई कोर्ट ने स्टे कर दिए गए। और 27 से लेके 5 तक वो स्टे है और पोस्टपोन्ड है टिल फर्दर। अभी इसमें यहाँ पे हमें क्या करा है, यहाँ पे लिखा गया है कि ऑनरेबल हाई कोर्ट ऑफ हिमाचल ने CW नंबर के अकॉर्डिंग, CWP का मतलब होता है सिविल राइट पिटीशन, मतलब पिटीशन डाली है लोगों ने, केस करा है बेसिकली लोगों ने, सिंपल मैं बोलूँ। और ये उन केसेस के नंबर है और इसके अंतर्गत जो है वो पोस्ट कोड 817 का जो टाइपिंग टेस्ट चला हुआ था वो स्टे कर दिया ऑनरेबल हाई कोर्ट ने। ठीक है। अब इसके बारे में और जानकारी अगर आपको चाहिए हो तो आप डायरेक्ट जा सकते हो HP हाई कोर्ट .NIC.in, ये साइट है हिमाचल गवर्नमेंट की हाई कोर्ट की। जैसे ही आप यहाँ पे जाओगे तो आपको यहाँ पे लेफ्ट साइड में यहाँ पे केस स्टेटस का एक ऑप्शन मिल जाएगा। वहाँ पे आप जाके केस नंबर वाइज पे क्लिक कर देना। ठीक है। और यहाँ पे आपको मिल जाएगा ये सिविल राइट पिटीशन, और यहाँ पे आपको केस का नंबर डाल देना है, आपको सारी जानकारी मिल जाएगी। जैसे 3894 एक पिटीशन है, 3894 में डाल के यहाँ पे सर्च करूँ तो यहाँ पे आपको सारी डिटेल मिल जाएगी कि किस डेट को जो है वो ये पिटीशन ऐड करी गई है, इसका अभी स्टेटस क्या है। ठीक है। और यहाँ पे जो मोस्ट इम्पोर्टेंट चीज़ जो यहाँ पे देखने लायक है वो ये रही है, 2/9/2021। इसका मतलब है कि जो हियरिंग होगी इस पिटीशन की, इस केस की, वो 2 सितंबर को होगी, मतलब नेक्स्ट मंथ ही होगी। और जो पटिशनर है उसकी डिटेल भी यहाँ पे दे रखी है, रीना कुमारी। बाकी उनका एड्रेस भी आप देख सकते हो, उनका एडवोकेट भी देख सकते हो। और एक और चीज़ आप यहाँ पे नीचे जाके देख सकते हो कि कनेक्टेड केसेस कितने हैं, मतलब इसी तरह के और कितने केसेस हैं, कितने केसेस यहाँ पे डाले गए हैं। तो यहाँ पे आप जैसे क्लिक करोगे तो यहाँ पे आपको पूरी लिस्ट मिल जाएगी कि जिन ने यहाँ पे पटिशन डाली है, जिन जिन्होंने केस कराया। आप किसी पे भी क्लिक कर देना, जैसे मैं इस पे क्लिक करता हूँ, इसका भी नंबर जैसे ये 3144 है, यहाँ पे आपको मिल जाएगा। तेरा 31144, आप देख लेना सारी चीज़, सारे यहाँ पे मिल जाएंगे। किसी पे भी देख लो, सबकी हियरिंग दोनों को ही है। मतलब जो भी यहाँ पे रिजल्ट आएगा इस केस का, 817 वाले का जो भी स्टे लगा हुआ है, वो 2/9/2021 को ही यहाँ पे फैसला होगा। और उसी दिन शाम तक हमें पता चल जाएगा कि हाई कोर्ट का जो फैसला क्या रहा है। ठीक है। और आप यहाँ पे जाके देख सकते हो लिस्टिंग डेट, जजेस। ठीक है। सारी की सारी आपको यहाँ पे जो डिटेल है वो यहाँ पे मिल जाएगी कि किस किस ने यहाँ पे केस करा हुआ है। ठीक है। यहाँ पे आप देख सकते हो, इस नंबर पे इस पे क्लिक करें तो यहाँ पे आप ये पटिशनर डिटेल स्टाफ सिलेक्शन कमीशन की है। और यहाँ पे इसका भी जो बेंच सिंगल है, सिंगल बेंच का मतलब होता है कि एक जज होगा उसमें। और कहीं पे आप देखना वहाँ पे लिखा हुआ डिविजनल, मतलब वहाँ पे 2 जज बैठेंगे। ठीक है। तो ये थी इसकी जो डिटेल है, जो हमें नोटिफिकेशन मिली थी कि जो पोस्ट 817 पे जो केस लगा हुआ है उसको एक्चुअल में अभी चल क्या रहा है मैटर। ठीक है। तो 2 नवंबर को ही पता चलेगा, सॉरी 2 नवंबर नहीं, 2 सितंबर को ही पता चलेगा अभी हमें कि एक्चुअल में क्या होगा आगे। अभी चलते हैं इस वीडियो के सेकंड टॉपिक पे, वो जो कि है हमारा स्पीड को लेके कि हम टाइपिंग स्पीड कैसे कैलकुलेट करें। तो इसके लिए मैं सबसे आपको एक डेमो, ओके। और एक और चीज़ इसमें मैं और ऐड करना चाहता हूँ कि यूट्यूब पे बहुत सारे लोग वीडियोस डाल रहे हैं और उसमें बोला जा रहा है कि जो 817 पोस्ट कोड था उसमें जो पोस्टें ऐड करी गई थी 1160 के बाद, जैसे फिर वो 1700, 1750, 1800 तक बनी गई थी, तो वो पोस्टें वो डिक्रीज हो जाएंगी
और कम हो जाएंगी। जो 556 की पोस्टें थी, 556 की पोस्ट कोड की जो पोस्टें थी वो कम हो जाएंगी। ठीक है, तो मेरे को नहीं लगता है कि ऐसा कुछ होगा, क्योंकि हम अगर 556 का 556 पोस्ट कोड का अगर हम बात करें तो उस टाइम था क्या, उस टाइम जब 556 का जो भी रिजल्ट आया और उन्होंने जब डॉक्यूमेंट वेरिफिकेशन करी, तो उसमें उनके आरएमपी रूल के अकॉर्डिंग ये था कि उनको 1 साल का डिप्लोमा चाहिए था। और उस टाइम पे जो उन्होंने क्या करा, उनके अकॉर्डिंग कुछ जो स्टूडेंट थे उनका डिप्लोमा वैलिड नहीं था, तो उनको बाहर कर दिया गया, मतलब उस रिजल्ट से बाहर कर दिया गया और कुछ को उसमें ऐड कर दिया गया। ठीक है, उनके अकॉर्डिंग जिनका भी जो डिप्लोमा था या जो भी क्वालिफिकेशन थी वो सही बैठ रही थी, उनको उन्होंने ऐड कर लिया, उनको उनका नाम रख लिया, बाकी को हटा दिया गया वहाँ से। ठीक है, उसके बाद क्या हुआ, जो भी मतलब जो पोस्ट वहाँ पे रह गई थी, जो भी जो थी वैकेंसीज थी डिपार्टमेंट की, वो खाली रह गई थी। ठीक है, अभी उसके बाद जैसे ही ये 817 पोस्ट कोड आया, तो हिमाचल गवर्नमेंट ने हर एक डिपार्टमेंट से लिस्ट मांगी कि आपके डिपार्टमेंट में कितनी पोस्टें खाली है, आप सारा उनका ब्यौरा भेज दो। तो डिपार्टमेंट ने जैसे जैसे उनके पास जो वैकेंसीज खाली थी उनकी जो डिटेल थी वो एचपीसीसी को भेज दी, और एचपीसीसी ने क्या किया, फिर वो सारी पोस्टें जो भी वैकेंसीज थी वो 817 में ऐड कर दी। ठीक है, तो ये वो पोस्टें खाली रह गई थी उस टाइम पे आरएमपी रूल के अकॉर्डिंग, जो 517 555 में मांगा गया था स्टूडेंट से, पर वो फिल पूरा नहीं कर पाए थे, जिसके अकॉर्डिंग उनको वो जॉब नहीं मिल पाई। ठीक है, अब पोस्टें जो खाली रह गई थी वो ऐड कर दी गई। वो ऐड नहीं बोल सकते, मतलब ऑब्वियस सी बात है, अब डिपार्टमेंट के पास अगर वैकेंट है तो वो ऑब्वियस सी बात है, वो चाहेंगे कि हमारी जो पोस्टें हैं वो फिल हो जाएं। तो उन्होंने रिक्वेस्ट भेजी और एचपीएससी ने अप्रूव करके उसे 817 में कंबाइन कर दिया, और इसी इसी के चलते जो है वो साढ़े 1700 जो पोस्टें थी वो हमारे पास मिल गई। ठीक है, फिर बाद में 150 और ऐड 100 और 150 और ऐड करी थी, 1850 के करीब हो गई थी वो पोस्टें। बट अभी मेन कहने का बात यह है कि ये 517 500 556 पोस्ट कोड की पोस्टें नहीं थी। ठीक है, डिपार्टमेंट के पास खाली रह गई थी पोस्टें, वो ऐड यहाँ पे करी है। यहाँ पे कहीं पे भी नोटिफिकेशन में आप चेक कर लेना, कहीं पे भी मेंशन नहीं है कि ये 556 की पोस्टें थी या ये पिछले, क्योंकि बहुत उससे भी पहले JOIT के जो टेस्ट हो रखे हैं। ठीक है, सो ऐसे कहीं पे भी मेंशन नहीं है कि वो वाली पोस्टें थी, ये जिस डिपार्टमेंट में खाली रह गई थी उनको ऐड यहाँ पे करा गया था। मेरे अकॉर्डिंग यहाँ पे पोस्टें खाली नहीं होंगी, पोस्टें सॉरी कम नहीं होंगी, वो उतनी ही रहेंगी। बाकी ऑनरेबल हाई कोर्ट का फैसला ही लास्ट फैसला होगा। ठीक है, अभी चलते हैं इस वीडियो के नेक्स्ट टॉपिक पे, स्पीड को लेके, जो मैं आपको बताना था कि कैसे आप जो है वो अपनी स्पीड कैलकुलेट कर सकते हो। ठीक है, तो यहाँ पे मेरे पास एक डमी पैराग्राफ है, मान लेते हैं ये पैराग्राफ हमने टाइप कर रखा है, और इसमें हमने कैलकुलेट करना है कि हमने जो है वो कितनी गलतियाँ करी है और कितनी हमारी जो स्पीड बनती है। तो ये मैं वर्ड में टाइप कर दो, यहाँ पे भी इजीली मैं कैलकुलेट कर सकता हूँ, नीचे लिखा भी आ जाएगा। 239 वर्ड्स है, बट जो स्टैंडर्ड वे है, ये 239 वर्ड ऐसे ऐसे कैलकुलेट कर रहा है यहाँ पे, जैसे प्रोवाइड्स को पूरा एक वर्ड मार रहा है, पावरफुल को एक वर्ड मार रहा है, एक को एक वर्ड मार रहा है। पर स्टैंडर्ड वे जो है टाइपिंग टेस्ट में चेक करने का वर्ड्स का, वो है 5 कैरेक्टर। मतलब जैसे ये वीडियो में एक वर्ड लिखा है, वीडियो प्रोवाइड्स अ पावरफुल वे, तो यहाँ पे ये 1 2 3 4 और ये 5, तो क्या बन गया, ये एक वर्ड बन गया, मतलब 5 कैरेक्टर का एक वर्ड बन गया। उसे उसके बाद क्या है, स्पेस, तो वो भी काउंट होगा, 1 2 3 4 5। तो यहाँ पे स्पेस विद PROV तक, यहाँ पे एक सेकंड वर्ड बन गया, और थर्ड फोर्थ 5 6, ठीक है, ये आपका फर्स्ट सेकंड थर्ड फोर्थ और फिफ्थ स्पेस तक, ये IDES और स्पेस, ये आपका थर्ड वर्ड बन गया। ठीक है, तो ऐसे 5 कैरेक्टर को काउंट करके एक वर्ड बन जाता है। पहली चीज़ मैंने ये पहले भी आपको समझाई थी, जब मैंने लास्ट पिछली वाली वीडियो बनाई थी कि कैसे जो गाइडलाइंस बताई थी बेसिकली, उसमें भी मैंने बताया था कि अ, उसमें यहाँ पे कि एक 5 कैरेक्टर का ही आप क्या करते हो, एक वर्ड मानते हो।
ठीक है। और एक और चीज़ उसमें मोस्ट इम्पॉर्टेंट थी कि एक वर्ड में सिर्फ एक ही मिस्टेक काउंट होती है, एक से ज़्यादा काउंट नहीं होती। ठीक है, जैसे मान लेते हैं वीडियो लिखना था हमें, पर हमने आई यहाँ पे नहीं लिखा और ई की जगह मैंने पी लिख दिया। तो एक वर्ड था और इस वर्ड में मतलब 5 कैरेक्टर थे और एक वर्ड में मैंने क्या करा, 2 गलतियाँ कर दी बेसिकली। आई तो लिखा नहीं और यहाँ पे ई की जगह मैंने पी लिख दिया, मतलब 2 गलतियाँ हो गई। बट स्टैंडर्ड वे बोलता क्या है कि एक वर्ड में हम चाहे कितनी भी गलती हो हम सब उसे एक ही मानेंगे। ठीक है, तो आपने जब भी अपना टाइपिंग जो शीट मिली है आपको, आंसर शीट, जब भी आप चेक करोगे तो उसमें अपना ये वाला पॉइंट का ध्यान रखना कि a single mistake has to be marked for a single word even if the number of errors in a single word is more than one content। मतलब एक से ज़्यादा गलतियाँ भी हो एक वर्ड में पर वो मानी एक ही जाएगी, आपको काउंट एक ही करनी है। ठीक है, तो ये आपका काउंट करने का तरीका। ठीक है, तो आपको क्या करना है, कैरेक्टर बाय कैरेक्टर चेक करना है अपना जो टाइपिंग आपको मिला था, शीट मिली थी और जो फाइनल में आपको मिली थी उसके वन बाय वन चेक करना है। ठीक है, और ये मैंने आपको बता ही दिया कि कैसे करते हैं चेक। सो और तो मैं एग्जांपल के साथ एक और भी बता देता हूँ। अब मान लेते हैं एक सब्सक्राइबर था, उसने मेरे को अपना डिटेल्स दी थी कि मेरे इतने स्ट्रोक्स थे और इतनी लाइन स्किप थी तो मेरा स्पीड कितनी आई। तो मैं अ, उसी के अकॉर्डिंग यहाँ पे बताता हूँ। अभी उसने मेरे को बताया था कि टोटल मैंने 897 इतने जो टोटल स्ट्रोक करे थे। ओके, 897 उसने टोटल बताए थे। उसने इतना बताया था कि 1791 ये उसके स्ट्रोक्स थे। ठीक है, और उसने क्या करा, उसने एक लाइन स्किप करी थी, ये उसके टोटल स्ट्रोक्स थे जो उसने मारे। और उसकी एक लाइन भी स्किप हो गई थी जिसमें 100 स्ट्रोक्स थे। ठीक है, ये ध्यान देना है, ये स्ट्रोक्स है। अभी स्ट्रोक को हमें क्या करना पड़ेगा, इन स्ट्रोक को कन्वर्ट करना पड़ेगा सबसे पहले वर्ड में। ठीक है, आपकी जितनी भी गलतियां हैं उनको आपको सबसे पहले कन्वर्ट करना है वर्ड में। तो उसके 106 स्ट्रोक्स थे और उसने 28 गलतियां करी थी। उसके अकॉर्डिंग उसने 28 गलतियां करी थी। तो 106 प्लस 28, तो ये कितने स्ट्रोक्स बने, 134 स्ट्रोक्स उसके बने। अभी इसे कन्वर्ट करना है हमें वर्ड्स में। सो 134 को अगर हम डिवाइड करें बाय 5, तो डिवाइड बाय 5 क्योंकि 5 से क्यों, क्योंकि 5 कैरेक्टर का एक वर्ड बनता है, तो वर्ड में कन्वर्ट करने के लिए हमें 5 से इसे डिवाइड करना पड़ेगा। तो ये बनते हैं 26.8, तो हम इसे 26 ही मानते हैं कि 26 वर्ड्स हमारे गलत है। अभी हमने 1791 ये स्ट्रोक हमने करे थे, इसको अगर हम वर्ड में कन्वर्ट करें, सबसे पहले इसका 5% निकाल लेते हैं। सो इसको मैं क्लियर करता हूँ, 1791 और इसका मैं 5% निकालूँ तो सॉरी वर्ड का निकलता है। तो अगर मैं इसे सबसे पहले वर्ड में कन्वर्ट करूँ तो कितने आएंगे वर्ड हमारे, 358। तो ये 358 हमारे कितने हो गए टोटल वर्ड जो हमने टाइप करे। ठीक है, अभी 5% जो है वो हमें माफ है, टोटल वर्ड्स जितने भी हमने टाइप करे उनका 5% गलती हमें माफ है। तो इसका हमें 5% निकालना है। 5% कैसे निकाल सकते हैं, सिंपल है, मल्टीप्लाई बाय 5 कर दो और उसके बाद डिवाइड बाय 100 कर दो, तो ये हमारे 17 हो गए। तो 17 हमारे माफ है। तो मैं यहाँ पे लिख लेता हूँ 17 वर्ड्स हमारे माफ है। ठीक है, अभी 17 वर्ड हमारे माफ है और टोटल हमने 26 वर्ड की गलती करी हुई है। तो जो स्पीड हमें कैसे निकालते हैं, स्पीड हम निकालते हैं टोटल वर्ड्स कितने हमने टाइप करे, टोटल वर्ड्स कितने टाइप करे माइनस करना है हमें जितनी हमारी एरर्स है, एरर्स इनटू 2 कर देना है और इन सबको हमें डिवाइड कर देना है बाय 10 क्योंकि 10 मिनट का हमें टाइम मिलता है। सो अभी यहाँ पे आप देखना हमारे पास एरर्स कितनी है, हमारे पास 26 एरर्स है बट हमें 17 माफ है। तो 26 माइनस 17 कितने हुए, सो 26 माइनस 17 ये हमारे 9। ठीक है, तो हमारे पास 9 एरर्स बने।
तो हमारे पर यहाँ पे एरर कितना फिल करेंगे 9। तो यहाँ पे अब लिखेंगे कैसे, स्पीड हमारे पास कितनी आई, टोटल वर्ड्स हमने कितने टाइप करे 358 माइनस एरर हमारे पास कितने आए 9 इंटू 2 और डिवाइड बाई 10 कर देंगे। तो ये हमारे पास कितने बने यहाँ पे आप देखना। सो 358 और माइनस करना है और 9 2 का 18, सो माइनस 18 कर देते हैं। सो ये हमारे 340 बने। अब डिवाइड करना है बाय 10, ठीक है, तो 34। सो हमारी जो स्पीड बनी वो इतनी बनी 30 वर्ड पर मिनट। ठीक है, इस तरह से आप क्या कर सकते हो, कैलकुलेट कर सकते हो अपना स्कोर, अपनी स्पीड। सिंपल है, मैं दोबारा से रिपीट कर देता हूँ। सबसे पहले आपको काउंट कर लेना कितने अपने स्ट्रोक्स मारे हैं, उनको वर्ड में कन्वर्ट कर लिया। उसके बाद 5% भी निकाल लिया कि हमारे पास 5% मतलब कितने बने। अब जैसे यहाँ पे 400 होते हैं तो उसका 5% निकाल लेते हैं, तो उतने आपके वर्ड माफ हो जाते हैं। उसके बाद आपने जो है वो काउंट करना है कि कितने आपके एरर्स हैं। ठीक है, एरर काउंट करना आपको बता दिया। इवन गाइडलाइंस भी ये मैंने आपको दे दी थी, ये मैं इसमें अपने जो टेलीग्राम चैनल है उसमें भी शेयर कर दूंगा। वहाँ पे आप जाके डिस्क्रिप्शन में लिंक मिल जाएगा टेलीग्राम चैनल का। ठीक है, तो यहाँ पे 26 वर्ड इसने क्या करना है, जितने भी स्ट्रोक्स बने उनको वर्ड में कन्वर्ट करना है। ठीक है, तो वर्ड में कन्वर्ट कर लिया, उसके बाद माइनस कर देना है, तो वो आपके एरर आ जाएंगे। जितने आपके एरर बने उसके बाद उनको दोगुना कर देना है। तो यहाँ पे हमारे पास 358 वर्ड थे, माइनस 9 इंटू 2 को मल्टीप्लाई करोगे तो 18 आएगा, 18 माइनस कर दिया तो और डिवाइड 10 किया तो 34 आएगा, 34 वर्ड पर मिनट। ठीक है, अभी कईयों का क्या है, कई का जो रिजल्ट कुछ इस तरह भी आ रहा है, तो 29.6 या 7 या 5, ठीक है, या 8। तो अगर हम देखें जो ऑफिशियल जो निकाली थी HPC की तरफ से, तो उसमें भी क्या करा था, अगर आपके 5 या 5 से ऊपर हैं, जैसे 29.5 उससे ऊपर हैं, तो उनको अप्रोक्सीमेटली 30 मान लिया था। ठीक है, माना है उन्होंने। तो आपकी अगर इस तरफ बन रहे 29.5 या उससे ऊपर, तो आपके जो वो स्पीड 30 मान ली जाएगी। ठीक है, और आप उसके लिए क्वालिफाई कर जाओगे। सो इस तरह से आप सिंपल वे है कैलकुलेट करने का स्पीड का। और तो आप कैलकुलेट करिए, अगर आपको कोई भी और इसमें डाउट हो तो कमेंट कर देना। ठीक है, सो इस वीडियो के लिए सिर्फ इतना ही, मिलते हैं अगली वीडियो में। थैंक यू फॉर वॉचिंग दिस वीडियो।